आजच्या या नगर समाजाच्या पाठिंबा मेळाव्याला उपस्थित असलेले आपले पुढे लोकसभा मतदारसंघाचे लाडगे उमेदवार श्री नवी साहेब नाशिक जिल्ह्यातल्या त्यांनी आपल्या कार्यकर्तृत्वानी या वंचित समाजावर आपला जो ठसा उमटवलेला आहे असे कर्तव्य दक्ष जिल्हाध्यक्ष श्री भाऊसाहेब भजदे शंकर समाजाचे ज्येष्ठ नेते आमचे मार्गदर्शक श्री खंडेराव पाटील साहेब निंबा जाधव अरुण शिरोडे निफाड परिसरातील धनगर समाजाचा ने ने नेते कार्यकर्ते आणि उपस्थित आज तुम्हाला माहित असेल की सन्मान्य बाळासाहेबांनी सर्वात जास्त लोकसभेच्या जागा उमेदवारी या धनगर समाजाला दिल्या साथ आम्ही दिले बाळासाहेबांचा अत्यंत विश्वास आहे या धनगर समाजामध्ये बाळासाहेबांनी म्हटलेलं आहे की आमचं संख्याबळ आणि तुमचा चेहरा महाराष्ट्रात अत्यंत प्रामाणिक म्हणून ज्याच्यामध्ये शिक्काम झाले आहे तो धनगर समाज आज नवी साहेबांच्या पाठीशी मंदिर साहेबांनी उभा केलेला आहे मी मंदिर साहेबांचं सुद्धा अभिनंदन करतो नवी साहेबांना शुभेच्छा देतो उपस्थित राहिला त्याचे सुद्धा आभार मानतो लोकसभा प्रचाराच्या निमित्तानं त्या ठिकाणी लोकसभेचे उमेदवार माननीय नबी अहमद अहमद मुल्ला वंचित बहुजन आघाडीचे जिल्हाध्यक्ष या जिल्ह्याचे नेते मंडळी अरुण दादा शिवोले निम्मा दादा जाधव धनगर समाज के नेते दादाजी साहब सर्वोच्च पदाधिकारी आज आज हमारे लग टाइम बहुत कम है टाइम कम है आज छह सात दिन का टाइम बचा है आज मैं ये चाहता हूँ यहाँ जितने भी बैठे हुए हैं दंगा समाज के हर समाज के लोग हैं मुस्लिम है, समाज के भी हैं, दलित समाज के भी हैं, दंगा समाज के भी हैं। आज वो हर हर व्यक्ति हर आदमी अपने आप को ये समझे कि मैं नबी अहमद हूँ हर आदमी अपने आप को मेम्बर ऑफ पार्लियामेंट का इलेक्शन लड़ने वाला समझे आज हर व्यक्ति जो बैठा है अपने आप को नदी अहमत समझे हमारे लाख टाइम बहुत कम है मैं आपसे ये दरख्वास्त तो करता हूँ कि आप पूरी ताकत के साथ आने वाले उनतीस तारीख को वोट दें और दिलाएं और ऐसा ही नहीं कि अभी वोट देने दे अपना या मामला खिलाफ हो जाएगा मैं ये चाहता हूँ कि अपने जहाँ जहाँ रिश्तेदार हैं जहाँ जहाँ अपने दोस्त हैं तो वहाँ वहाँ अपने दो दिन की बात है अगर हम दो दिन थोड़ा मेहनत कर लें तो आने वाले वक्त में हमारा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जा सकता है दूसरी बात आज पहली मरतबा ऐसा मौका मिला है कि वंचित तो बहुजन आगाड़ी की तरफ से मुझे उम्मीदवारी करने का जो मौका मिला है उसमें आप ये समझो कि मैं उम्मीदवारी नहीं कर रहा हूँ आप लोग तो कर रहे हैं ऐसा मौका कभी नहीं आएगा आज पहली मरतबा जो ऐसा पूरा पूरा हमको यूज करना चाहिए उसका पूरा पूरा फायदा उठाना चाहिए क्योंकि वजह क्या है कि आज जो सरकार ये चाहती है कि कोई नीचे का तबका चाहे वो दलित समाज को है दंगल समाज को मुस्लिम समाज को है आदिवासी समाज को ऊपर ना आए नहीं तो अगर वो चाहती तो दंगल समाज को पार्लियामेंट का टिकट देती मुस्लिम समाज को टिकट देती दलित समाज को देती लेकिन गवर्नमेंट देना नहीं चाहती है गवर्नमेंट क्या करना चाहती है सरकार सिर्फ हमारा वोट लेना चाहती है आज पहली बाड़ा साहेब अम्बेडकर की सरबराई में हमको ये मौका मिला है मैं आप लोगों से बहुत बहुत गहराइयों से आपका शुक्र गुजार हूँ कि आपने वंचित भोजन अगाड़ी के समर्थन दे के मुझे बहुत बड़ा उस नजीब समझा मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जय हिंद जय माद्र No!

कहने लगे, बेटो उठ जाओ, मेरी काम उठ जाओ। कब से सोए हुए, कब से खोए हुए? इस रात की वादी में कब से अपने आप को भूले हुए तुम्हें मालूम तो है, मेरा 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 आदर जताकर, मूरत को माला पहनाकर, घटना के किताब पर हाथ रखकर, रक्षा क्षत्रस की कसम खाई जाती है। बस वो तो एक दिखावा है दीमक थी आंखों पर जिसकी आयनक थी अब जरा वो वर्क तो पन वर्क पन्ने को कहते हैं पान को कहते हैं सिर्फ दीमक नहीं है पन्नों पर साफ बिच्छू भी के सीनों पर यदि आज जो हमारे किताब के पान होते हैं उस पर जो खीड़ सीड़ लगती है उसको दीमक कहा जाता है अब उस पर सिर्फ वो दिमाग नहीं रह गई है अब वो संविधान की किताब पर साफ बिच्छू भी आकर बैठ चुके हैं यानी तो बहुत जताते हैं, प्यार, प्यार है। पर इस पर अमल क्यों नहीं करते यानी जो संविधान है जो संविधान की जो हिंदुस्तान का संविधान है उस पर ये चलते क्यों नहीं है इसको मानते क्यों नहीं है ऐसा बाबा साहब का खौम में आकर कहना है आपको जाग जाओ बेटो मुझको इस मोड़ पर रुसवा ना करो यानी रुसवा ना करो यानी मुझे बदनाम ना करो नींद तो मौत की सहेली है तुमको सुलझाना वो पहेली है इसलिए आपको जागना ही है हक की खातिर हक की खातिर यानी सच्चाई के वास्ते हक की खातिर राह मुश्किल में यानी ऐसी ऐसा रा, रास्ता जो मुश्किलों भरा है जो तकलीफों भरा है दौड़ना ही है भागना ही है और तो, तो संविधान को बचाना ही है तो नबी दोस्तों और आज हम सत्तर सालों से जो पिछड़े हैं पिछड़े हुए हैं कभी हमें कांग्रेस इस्तेमाल कर लेती है कभी बीजेपी इस्तेमाल कर लेती है और पांच साल में हमें कोई ऐसी चीज नहीं दी जाती जिससे हमारा समाज ऊपर बीजेपी रा। गवर्नमेंट सिर्फ़ मुकेश अंबानी और दूसरे पैसे वालों के लिए है पिछड़े जमात समाज के लिए कोई ऐसा काम नहीं कर रही है जिसकी वजह से हमारी उन्नति हो सके तो तरक्की हो सके। तो आज बाला साहब अंबेडकर साहब के नेतृत्व में महाराष्ट्र में हमने पहले कोशिश की कांग्रेस हमको तो ऐसी जगह देवे जहाँ हमारे समाज के लोग पार्लियामेंट में जाकर अपनी नुमाइंदगी करें अपना नेतृत्व करें मगर कांग्रेस हमारे साथ कोई ऐसा काम नहीं करी जिसकी वजह से हम मजबूर होकर मुस्लिम और दलित वंचित मिलकर एक ऐसी ताकत बताने जा रहे हैं कि पूरा भारत ये देखेगा कि ये दो समाज मिल गए तो पार्लियामेंट में इनका ही इंतजार रहेगा इनकी हुकूमत रहेगी ऐसा